प्रश्न। दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी कौन सा है? उत्तर। नर शुतुरमुर्ग। प्रश्न। वो कौन सा जानवर है जिसे हर वस्तु दोगुनी बड़ी दिखाई देती है? उत्तर। हाथी को। प्रश्न। गिलहरी कौन सा रंग नहीं देख सकती है? उत्तर। लाल रंग। प्रश्न। सबसे ज्यादा सुंदर लोग किस देश में पाए जाते हैं? उत्तर। वेनेजुएला में। प्रश्न। वो कौन सा जीव है जिसका दिमाग उसके शरीर से बड़ा होता है? उत्तर। चींटी।